नमस्ते दोस्तों। अक्सर हमारे फोन में अचानक आवाज कम या धीमी हो जाती है और हम परेशान हो जाते हैं कि फोन खराब हो गया है। हाल ही में मेरे साथ में भी ऐसे हुआ। मेरा फोन जियो 220 भी आवाज अचानक बहुत कम हो गई थी। मैंने इसे किसी रिपेयर शॉप पर ले जाने के बजाय खुद चेक किया। मैंने फोन की सेटिंग में जाकर साउंड एंड वाइब्रेशन के विकल्पों को ध्यान से देखा। वहाँ कुछ सेटिंग जैसे वॉल्यूम लिमिटेड या ऑडियो प्रोफाइल बदली हुई थी, जिन्हें मैंने वापस सही किया। इतना करते ही मेरे फोन की आवाज पहले जैसे ठीक हो गई। तो अगर आपके साथ भी ऐसा हो तो घबराएं नहीं, बस एक बार अपनी सेटिंग जरूर चेक कर लें। शायद आपकी समस्या भी वहीं से हल हो जाए।